इसलिए हमने तय किया कि हर घर का सर्वे होगा और सर्वे करके अगर सर्दी जुकाम बुखार के प्रकरण वहां निकलते हैं तो तत्काल उनको दवाई का किट देंगे और उनसे कहेंगे टेस्ट आए इसके पहले ही दवाई लेना शुरू कर दे, सैंपल भी लेंगे, टेस्ट भी होगा, लेकिन दवाई का किट उनको निःशुल्क मिल जाएगा। अगर उनमें से कुछ गंभीर लगेंगे तो होम आइसोलेशन में या कोविड केयर सेंटर में, या जरूरत पड़ी तो अस्पताल में भी भर्ती करेंगे। तो एक तो मेरी अपील है कि कोई छुपाए ना, अगर सर्दी जुकाम बुखार है तो तत्काल बताए और वो चिंता ना करे, उनके उपचार की व्यवस्था सरकार करेगी। तो ये किल कोरोना अभियान गांव में और शहरों में कोविड सहायता केंद्र खोल के हम जनता से अपील कर रहे हैं कि सर्दी जुकाम और बुखार हो तो फीवर क्लिनिक पे आ जाओ, ताकि आपका परीक्षण करके आपको दवाई दी जा सके और आगे आपको क्या करना है इसकी सलाह भी दी जा सके।